Hello everyone, welcome to my YouTube channel Health Fitness and Parenting. I am Shweta Tripathi. Welcome to my YouTube channel. Today I will tell you how to make oil, garlic and अजवाइन. मैंने अपनी वीडियो में बताया था कि मैं आपको बताऊंगी कि कैसे ये ऑयल बनता है और ये आपको मैं बना के इसका प्रोसीजर मैं बताऊंगी. तो चलिए आइए आज बनाते हैं हम ऑयल मस्टर्ड ऑयल एंड गार्लिक के साथ. ये मैंने प्रिपेयर कर लिया है, आप देख रहे होंगे. यहाँ पे आप देखिए मैंने रेडी कर लिया है. यहाँ पे 1 बाउल मैंने ऑयल ले लिया है, दिख रहा होगा आपको. मस्टर्ड ऑयल लिया है मैंने. ये मैंने 2-3 स्पून अजवाइन लिया है. ये गार्लिक लिया है मैंने और ये क्लोव है. ओके, अब इसको हम गैस पे गरम करेंगे. गाइस इसको गरम होने देना है. जब ये प्रॉपर तरीके से बिल्कुल हीट हो जाए तो फिर इसमें ऐड करना है. इस बात का हमें ध्यान रखना है कि कोई भी चीज़ जलनी नहीं चाहिए, या फिर वो कैरमन अजवाइन हो या फिर गार्लिक लहसुन हो या फिर क्लोव हो लौंग हो, कोई भी चीज़ जलनी नहीं चाहिए. बिकॉज क्या है, वो जल जाएगी तो फिर उसका जो भी बेनिफिट है वो भी कम हो जाएगा. तो इसलिए हमें ध्यान रखना है. लेट मी सी. देख रहे होंगे ऑयल बिल्कुल हीट हो गया है. इसमें हम ऐड करेंगे गार्लिक. गार्लिक ऐड कर दिया. देन ऐड गार्लिक एंड अजवाइन. ये क्लोव भी जो मैंने लिया है 2 क्लोव, इसको भी ऐड कर दिया. अब आप देखोगे थोड़ा सा लेट मी सी गाइस. अब आप देखोगे ये बॉयल हो रहा है. अब हमें इमीडिएटली इसे ऑफ कर देना है. बिकॉज ओके, टर्न ऑफ द गैस. थोड़ी देर बाद ये जब रूम टेम्परेचर पे आ जाए तो इसको आप एक कंटेनर में छान के रख सकते हो. आप रख लोगे, पहले आप बाउल में रख लो. जैसे मैंने आपको दिखा दूँ, मैं ऐसे मैंने अरेंज किया हुआ है. पहले तो मैं इस बाउल में इस कंटेनर में डाल लूँगी. फिर जब ये बिल्कुल ही ठंडा हो जाएगा तो फिर हम कंटेनर में इसको सेव कर लेंगे. और इसको आपको जब भी अपने बेबी को लगाना हो तो थोड़ा सा आपको लूक वार्म करना है, बहुत ही हल्का सा गर्म करना है. बिकॉज क्या है, अगर बहुत ज़्यादा गर्म हम करते हैं तो बेबी को हाश हो जाता है. तो इसलिए आप अभी देख रहे हैं ये बिल्कुल हॉट है. इस तरीके से मैंने बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है. जब ये रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा तो इस फ्लास्क में, इस कंटेनर में ट्रांसफ़र करके हम सेव कर लेंगे. और गाइस बी केयरफुल, जब भी आप अपने बेबी को लगाएं तो लूक वार्म लगाएं, बहुत ही हल्का गर्म करें. क्योंकि बच्चों की स्किन बहुत ही सेंसिटिव होती है. साथ ही में आप बड़े लोग भी इसको यूज कर सकते हैं, या वो कफ़ की प्रॉब्लम हो या कोल्ड हो, जिसे वो हल्का लगाए अपने फ्रंट एरिया में, बैक एरिया में, अपने हैंड के पोर्स पे, लेग पे. तो बहुत बेनिफिट मिलता है. आप यूज़ करके देखना, एक बार बना के देखना. थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय यूट्यूब चैनल. प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन बटन को हिट ज़रूर करें. एंड प्लीज़ फीडबैक अपना ज़रूर दें. थैंक यू, बाय बाय, जय माता दी.